A2 प्लस इस फ़ोन पर अगर फिंगरप्रिंट लॉक सेट करना है तो कैसे करना होगा। इस फ़ोन पर फिंगरप्रिंट लॉक सेट करने के लिए ओपन करना होगा सेटिंग्स पर मिलेगा सिक्योरिटी, तो स्क्रीन लॉक मिलेगा, फिंगरप्रिंट लॉक मिलेगा। तो फिंगरप्रिंट लॉक जो ऑप्शंस उसी पर प्रेस करना होगा। पैटर्न लॉक, पिन लॉक, पासवर्ड लॉक, मनपसंद लॉक को सिलेक्ट करना होगा। कोई भी एक लॉक सेट करना होगा, तो जो भी करना है उसी पर प्रेस कीजिए, एक लॉक सेट कीजिए, तो नेक्स्ट करके वही कॉन्फर्म लॉक दीजिए। कॉन्फर्म पर प्रेस करने के बाद इधर आपको करना होगा डन, मोर आई एग्री करके। तो Redmi A2 प्लस पर पीछे मिलेगा आपको फिंगरप्रिंट सेटअप, तो इस प्रकार फिंगरप्रिंट को ऐड करना होगा। अगर ये वीडियो आपका हेल्प हो रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के लिए।